हाँ, सॉरी? Do you like dogs? मैं बहुत पसंद करता हूँ। इनफैक्ट आई एम अ एनिमल लवर। मुझे Animal lover. डॉग भी बहुत पसंद है, लेकिन मेरा पर्सनल अगर आप पूछते हैं तो मुझे मुझे बफेलो में बहुत पसंद है। मुझे बफेलो में बहुत इंटरेस्ट आता है मुझे, मैं इनफैक्ट अभी भी Buffaloes. जहाँ से बात कर रहा हूँ यहाँ पे भी मैं मैं आ जाता हूँ शाम में बफेलो देखने। काफी मुझे पता नहीं क्यों एक डिफरेंट सा शौक लगता है, बहुत बहुत डिफरेंट। Actually, buffalo. I find buffaloes very cute. वो इतनी ओह माय सुंदर गॉड, दिखती हैं. They're वेरी so क्यूट, वेरी cute. क्यूट। इनफैक्ट आप कभी Yeah. आना, मैं यहाँ पे ना, यहाँ पे मैं अक्सर शाम में आता हूँ और मैं इन्हीं के बीच में देखता हूँ, अपनी बुक रख लेता हूँ और कुछ कुछ पढ़ता रहता हूँ। I would love that. I या would love that. जस्ट होल्ड ऑन, होल्ड ऑन, होल्ड ऑन, Yeah. होल्ड ऑन, होल्ड ऑन। ओ धीर पड़, यू काड़ी वाड़ी खुल गई काड़ी।